भैया क्या आप ये बोतल मुझको दे सकते हो? हाँ ठीक है, ले लो इसे। थैंक यू भैया। भैया क्या ये एप्पल भी आप मुझको खाने के लिए दे सकते हो? मैंने एक दिन से कुछ नहीं खाया है। ये एप्पल चाहिए? ये लो, ये भी खा लो ना। भैया आप बहुत अच्छे हो। अरे घर पे तो मम्मी ने भी कुछ नहीं खाया, उनको ले जाती हूँ ये एप्पल। अरे बच्चे सुनो, तुम्हारा सामान रह गया इधर। अरे चलो कोई बात नहीं है, चलो उतर के मैं ही उसको उसके घर तक दे आता हूँ इस सामान को। मम्मी ये लीजिए एप्पल, मैं आपके लिए खाने के लिए एप्पल लाई हूँ। इसको कहाँ से लाई तुम? एक भैया ने दिया। ठीक है बेटा, तो खा लो तुम इसे। अरे मिल गई बच्ची, ये रही। लो बेटा खा लो ना तुम इसको। नहीं आपने भी कुछ नहीं खाया, इसके बाद आपको दवाई भी खानी है। ठीक है बेटा, मैं थोड़ा सा खा लेती हूँ इसको। लो अब तुम खा लो इसको थोड़ा सा। मम्मी ये एप्पल खाइए, मैं भी आपको और कुछ खाने के लिए लाती हूँ। वीडियो को सेकंड पार्ट देखने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।